हेलो एवरीवन एंड स्पेशली द वन हु स्टे एट दिल्ली। आप हमेशा कंप्लेन करते थे कि हम दिल्ली में कभी भी इवेंट नहीं करते हैं, तो लीजिए इस बार हम आ रहे हैं आपके अपने शहर दिल्ली में 1 फरवरी 2020 को। अगर अभी तक आपने अपना नाम रजिस्टर नहीं करवाया तो जल्दी से अपना नाम रजिस्टर करवा लिए, क्योंकि हम आ रहे हैं द बैटल ऑफ टेस्ट, मतलब के शेफ ऑफ दिल्ली में। शेफ ऑफ दिल्ली में मैं आपके पास आ रही हूँ मेरी रेसिपीज दिखाने के लिए, आपकी रेसिपीज टेस्ट करने के लिए, बहुत सारे विनर्स सिलेक्ट करने के लिए, बहुत सारे प्राइजेस देने के लिए और हाँ, कुकिंग की बहुत सारी बातें करने के लिए। तो हमें मिलने के लिए रेडी हो जाइए, जल्दी से अपना नाम रजिस्टर करवाइए और पहुँच जाइए ITC ग्रुप ऑफ होटल्स, मतलब के वेलकम होटल लोकेटेड एट द्वारका दिल्ली। हमसे मिलने के लिए तैयार हो जाइए, जबरदस्त रेसिपी बना के लेके आ जाइए और बैटल ऑफ टेस्ट में आगे बढ़ने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। सी यू देयर गाइस, लव यू ऑल, कीप कुकिंग, ब्लेस यू।